हेलो हेलो दोस्तों, ये MG हेक्टर न्यू मॉडल, ठीक है। ये है MG हेक्टर न्यू मॉडल। इसमें प्रॉब्लम आया दोस्तों कि गाड़ी की ब्रेक तरफ से थोड़ा आवाज़ आ रहा था, ठीक है। अपन ने पहले ड्रम चेक किया, राइट साइड का ड्रम है, ठीक है। देखो कोई लाइनिंग नहीं, कोई कुछ नहीं है। इसके ना ब्रेक पैड अपने नया डाला, दिख रहा है, ये देखो ब्रेक पैड, ये दिखा, हाँ ये ब्रेक पैड अपन ने नया डाला। और लेफ़्ट साइड का क्या हुआ था, ये जो डिस्क है दोस्तों, ये जो डिस्क है बहुत ज़्यादा घिस गया था, कट हो गया था। इसलिए कट हुआ था क्योंकि जो ब्रेक पैड है इसमें भी अपन ने ब्रेक पैड नया लगाया है। मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ, दिखा, यस। अब ये क्या है, इसमें भी अपन ने ब्रेक पैड नया डाला है। वो क्या रहा था, इसमें ब्रेक पैड हो गया था पूरा एंड एकदम ख़त्म हो गया था, टोटल लॉस हो गया था, एकदम पूरे लोहे निकल आया था उसमें दोस्तों। तो इस वजह से ना ड्रम को ना चाट रहा था मीन्स कटिंग कर रहा था वो। तो कटिंग कर रहा था तो ये राइट साइड से आवाज़ आना शुरू हो गए थे, और राइट साइड का भी ब्रेक पैड पूरा ख़त्म हो गया था। इस तरह कटिंग करा था। अपन ने क्या किया, ये जो डिस्क है दोस्तों, ये डिस्क को अपन ने पॉलिश कर दिया, ठीक है। क्योंकि डिस्क ओरिजिनल डिस्क बहुत महंगा है, बहुत ज़्यादा महंगा है, तकरीबन 12,000 कुछ रुपए का है ये। अपन ने ब्रेक पैड डाला, ब्रेक पैड आया अपना 7,500-8,000 कुछ का आया ब्रेक पैड नया MG हेक्टर का ओरिजिनल ही डालो दोस्तों, ओरिजिनल ही सक्सेस है। और उसके अलावा ना, ओरिजिनल के अलावा डुप्लीकेट डालने का सोचो ही मत, क्योंकि जो हैवी गाड़ी है, हैवी गाड़ी में ना डुप्लीकेट डालने से दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता, प्रॉब्लम बढ़ जाता है, ठीक है। अपन ने सामान क्या डाला उसको दिखाता हूँ मैं, आओ। और सामान ख़राब क्या हुआ वो दिखा रहा हूँ। देख रहे हो, ये पुराना ब्रेक पैड, देखो ये लोहे इतने घिस गए थे कि लोहे पूरे चट गए हैं, देखो घिस गए। ये एक्चुअली में रहता 5 mm रहता है दोस्तों, 5 mm, 5 से 6 mm तक की इसकी लेंथ रहती है। ये जो लेंथ है, ये देखो, ये लेंथ इतना बड़ा रहता है, ऐसे 5 से 6 mm तक के। ये घिस घिस के ऐसी हो जाती है। अपन ने ओरिजिनल MG हेक्टर का इसमें डाल दिया, सक्सेसफुली भैया, गाड़ी एकदम टकाटक हो गई। अपन चला वाला के सब देख लिया, ओके। शिवांश मोटर्स भिलाई। क्या बोला, हो गया, निकल गया, क्या बचा जरा, श्राउड निकाला। अरे राजेश पूछो श्राउड और है कि नहीं।